तुम सबसे बड़े बेवकूफ हो। हाँ, तुम जो मेरी वीडियो देख रहा है मैं उसकी बात कर रही हूँ। ये सुन के शायद तुम्हें बहुत बुरा लगेगा, लेकिन सच्चाई तो यही है कि तुम्हें भी बचपन से यही सिखाया गया है, पहले सबका सोचो फिर अपना। और मैंने भी वही किया, हर बार कॉम्प्रोमाइज किया, हर बार एडजस्ट किया, और एक दिन रियलाइज होगा तुम्हें भी, तुम्हारी वजह से आसपास के सारे लोग खुश है, बस तुम नहीं। तब तुम्हें समझ आएगा कि अपनी नीड्स को इम्पोर्टेंस देना सेल्फिशनेस नहीं होती है। दूसरों की मदद के लिए हमेशा रेडी होना नहीं होता है, कभी कभी नो बोलना आपके लिए बहुत जरूरी होता है, क्योंकि जो खुद की वैल्यू नहीं करता दुनिया भी उसे वैल्यू नहीं देती। और ये सेल्फिशनेस नहीं, ये सेल्फ रिस्पेक्ट है। इतने भी वेले ना रहो कि हर कोई तुम्हारा यूज करके चला जाए। अगर अब तक लोग तुम्हारा फायदा उठा रहे हैं तो इसमें भी गलती तुम्हारी ही है, इसलिए अब ये बेवकूफी बंद करो।